किसान के पास बहुत सारी मुर्गी थी और मुर्गी बहुत सारे अंडे देती थी। और ऐसे ही एक किसान के पास बहुत सारे तोता थे। तोता भी बहुत सारे अंडे देती थी, लेकिन उनमें से एक तोता अंडा नहीं देती थी। किसान उसे मारकर भगा देता है। फिर तोता मुर्गी के पास जाता है और रोकर सारी बात बताता है। और अब मुर्गी तोता को अपने घर ले जाती है और तोता अब मुर्गी के साथ रहता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।